ગુજરાતમાં રાજકીય ધમાસાણની વચ્ચે હવે કોંગ્રેસ પાર્ટી દ્વારા આગામી આયોજન માટે બેઠક યોજાશે ત્યારે ગુજરાત કોંગ્રેસના પ્રભારી મુકુલ વાસનિક અમદાવાદ પહોંચ્યા હતા ગુજરાત કોંગ્રેસના પ્રભારી મુકુલ વાસનિકે જણાવ્યું હતું કે ગુજરાતમાં કોંગ્રેસ પાર્ટી એ વધુ મજબૂત બનતી જઈ રહી છે બે હજાર સત્યાવીસના ઇલેક્શન માટેની તૈયારીમાં અમે ઘણી બધી ઘટનાઓ પર ચર્ચા કરી છે અમને ખબર છે કે ગુજરાતમાં હાલ કઈ સ્થિતિ છે અમે ગ્રામીણ વિસ્તારોમાં સક્રિય મુલાકાતો કરી રહ્યા છીએ छे संगठन माटे अमारु कार्य हमेशा चालू रहे छे ज्यारे पण जरूरी मंतव्य लेवा होय त्यारे ते लेता रहीशुं देखिए आज के आने के पीछे मेरा मकसद ये रहा कि प्रदेश कांग्रेस कमेटी की जो राजनीतिक सलाहकार समिति है उसकी हमने बैठक रखी है और आज गुजरात में क्या स्थिति है संगठन की क्या स्थिति है हमारे सामने कौन से प्रमुख मुद्दे हैं किन बातों की तरफ ध्यान देने की आवश्यकता है ये तमाम चीज़ों पर बात करने के लिए आज की बैठक हो रही है और आज ही की बैठक में प्रदेश कांग्रेस के तमाम वरिष्ठ नेता एआईसीसी से हम सभी जो गुजरात की जिम्मेदारी संभाले हैं जब सभी एकत्रित हो रहे हैं तो ऐसे मौके पर जो मार्च के आठ नौ तारीख को एआईसीसी का अप्रैल के आठ और नौ तारीख को जो अखिल भारतीय कांग्रेस कमेटी के अधिवेशन का यहाँ पर आयोजन हो रहा है उस सिलसिले में भी यहाँ पर बातचीत होगी और तमाम नेताओं की राय क्या है किस तरह का यह आयोजन हम सफल बना सकते हैं क्या क्या तैयारी करने की आवश्यकता रहेंगी ये भी चीज़ों को लेकर हम बातचीत करेंगे